वो काम जो करा जो तो Apache 180 RTR 2V में 180 सीसी में ठीक है। अपाची है 2021 मॉडल है। इसका जो एवरेज है मिनिमम 30 है, मैक्सिमम 35। हाईवे पे अगर आप इसको चलाते हो 100 से ऊपर 100 110 90 100 110 के ऊपर चलाते हो तो आपको 30 का एवरेज मिलेगा पूरा पूरा। अगर बाइक आपकी 1-2 साल पुरानी हो जाती है। ये जो धीरज है ना, ये कह रहा है कि मुझे पेचकस दो, मैंने काम करना है बाइक पे। तो ये चौहान साहब हमारे कह रहे हैं कि तूने कुछ नहीं करना, तेरे हाथ में चोट लगी है, तेरे को और चोट लग जाएगी। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये बंदा काम सीखना चाहता है। क्यों भी धीरज, इधर देख, इधर तो देख, काम सीखना तूने। ये बाइक वाला सीखना है, बाइक वाला, कार वाला या ट्रक वाला? बाइक वाला काम तूने सीखना है, अच्छे से सीखियो। अच्छा तू मत, जैसे 6th क्लास में हो जाएगा उसके बाद उन्हें क्लास छोड़ के भाग जाएगा। अच्छा अरे ऐसा नहीं करना, पढ़ाई तुझे करनी पड़ेगी, पढ़ाई तो बाइक हो चुकी है अपनी ऑलमोस्ट रेडी, सारी सफाई हो चुकी है अंदर से। बस अब फटाफट पैकअप करके घर जाने की तैयारी करते हैं। न्यू कस्टमर